ਨਹੀਂ ਖੰਗ ਹੁੰਦੀ ਆ ਜੀ ਨਾ ਕਈ ਵਾਰੀ ਤਾਂ ਜੀ ਥੁੱਕ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਖੂਨ ਦਾ ਨਿਕਲਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ। ਕਿੱਦਾਂ ਪਹੁੰਚੋ ਅੱਜ ਇੱਥੇ? ਅਸੀਂ ਜੀ ਵੈਕਸੀਨ ਲਗਵਾਉਣ ਆਏ ਬੱਚੇ ਦੇ। ਵੈਕਸੀਨ ਕਰੋਨਾ ਵੈਕਸੀਨ ਜੀ, ਸੈਕਿੰਡ ਡੋਜ਼ ਲਗਣੀ ਸੀ ਉਹਦੇ ਜੀ। ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਫਿਰ ਉਪਰਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਕੀਤਾ ਗਿਆ? ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਜੀ। ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣੀ ਹੋਣੇ 20 ਦਿਨ ਹੋਏ ਨੇ, ਦੇਵ ਮਾਨ ਜੀ ਨੇ ਇੱਥੇ ਮੇਲਾ ਲਵਾਤਾ, ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਕੇ ਸਾਰੇ ਡਾਕਟਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਹ ਕਾਊਂਟਰ ਫਸਟ ਕਾਊਂਟਰ 'ਤੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜੀ? ਪਰਚੀਆਂ ਕੱਟ? ਹਾਂਜੀ, ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕਰੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਇੱਥੇ, ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਨੂੰ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਨਾ ਹੋਵੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਈਜ਼ੀਲੀ ਇੱਥੇ ਪੂਰੀ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਅੱਗੇ ਚੈੱਕਅਪ ਲਈ ਭੇਜ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਅਵੇਅਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਆਯੁਰਵੇਦ ਅਤੇ ਯੋਗ, ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰਣਾਲੀ, ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਪ੍ਰਣਾਲੀ ਹੈ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਿਹਤ ਲਈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛੀ ਹੈ, ਵਿਦਆਊਟ ਸਾਈਡ ਇਫੈਕਟਸ ਹੈ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਰੂਟੀਨ 'ਚ ਅਸੀਂ ਜੇ ਇਸ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਯੋਗਾ ਨੂੰ ਰੂਟੀਨ 'ਚ ਫੋਲੋ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਹੈਲਥ ਲਈ, ਸਰੀਰਕ ਸਿਹਤ ਲਈ, ਸਾਡੀ ਮੈਂਟਲ ਸਿਹਤ ਲਈ ਇਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰਣਾਲੀ ਹੈ। ਸਿਹਤ ਮੇਲਾ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਕਿਸਮ ਦੇ ਡਾਕਟਰ, ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਕਿਸਮ ਦੇ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦੇ ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਜਿਹੜੇ ਆਏ ਨੇ, ਔਰ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਖੁਦ ਚੈੱਕ ਕਰਕੇ ਆ ਸਾਰੇ ਕਿਤੇ, ਔਰ ਬੜੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਡਾਕਟਰ ਜਿਹੜੇ ਆ ਡਿਊਟੀ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਰੌਣਕ ਹੈ ਨਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਦੀ, ਨਵੀਂ ਉਮੀਦ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਹੈ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਿਰਪਾ ਕਰੇਗਾ, ਉਹ ਹੁਣ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਪਾਰਟੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣ ਗਈ ਹੈ, ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੇ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਰੈਵੋਲੂਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਏਗਾ। ਚਾਹੇ ਉਹ ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ ਨੇ, ਇਹ ਨਵੀਆਂ ਬਣਨਗੀਆਂ, ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੀ ਭਰਤੀ ਨਵੀਂ ਹੋਏਗੀ, ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੋਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮਸ਼ੀਨ ਲਿਆਉਣੀ ਪਵੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੇ ਇਲਾਜ ਲਈ, ਉਹ ਆਮ ਪਾਰਟੀ ਸਰਕਾਰ ਲੈ ਕੇ ਆਊਗੀ। ਦਵਾਈਆਂ ਮਿਲਣਗੀਆਂ ਪ੍ਰੋਪਰ, ਔਰ ਫ੍ਰੀ ਆਫ ਕੋਸਟ ਮਿਲਣਗੀਆਂ। ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਖੜੀ ਹੈ, ਬੇਬੇ ਦੀ ਵੋਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਮੈਂ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਸੀਗੀ ਪਰ ਵੋਟ ਝਾੜੂ ਨੂੰ ਪਾਈ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪਰਿਵਰਤਨ ਲਿਆਂਦਾ, ਆਹ ਬੇਬੇ ਦੀ ਵੋਟ ਜਿਹੜੀ ਆ ਨਾ, ਇਹ ਪਰਿਵਰਤਨ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਆ, ਅਤੇ ਐਸਾ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਾਂਗੇ, ਕੰਮ ਬੋਲੂਗਾ, ਕੁਛ ਕਹਿਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪੈਣੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਲੋਕ ਚੈਨਲ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਮਨਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਟਵਾਣਾ। ਉਮੀਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋਵੋਗੇ। ਜੇ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਆ ਤਾਂ ਇੱਕ ਅਜਿਹਾ ਮੇਲਾ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਿੱਥੇ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਏ। ਇਹ ਕੋਈ ਦਿਲ ਪਰਚਾਉਣ ਵਾਲਾ ਮੇਲਾ ਨਹੀਂ ਜਿੱਥੇ ਲੋਕ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਚੰਡੋਲ ਝੂਟਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਕੁਝ ਖਾਂਦੇ ਨੇ ਜਾ ਕੇ। ਇਹ ਮੇਲਾ ਏ ਸਿਹਤ ਸਹੂਲਤਾਂ ਦਾ ਮੇਲਾ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤਸਵੀਰਾਂ, ਪਾਸੋਂ ਦੇ ਸਰਕਾਰੀ ਹੌਸਪੀਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗੇ। ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣਦੀ ਆ, ਵੱਡੇ ਉਪਰਾਲੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਹੂਲਤਾਂ ਦੇਣ ਦੇ, ਸਿਹਤ ਸਹੂਲਤਾਂ ਦੇਣ ਦੇ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਇਹ ਮੇਲਾ ਲੱਗੇ ਜੀ, ਸਿਹਤ ਸਹੂਲਤਾਂ ਦਾ ਮੇਲਾ ਇਹ। ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਹੈ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਆ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਆਮ ਤਾਂ ਲੋਕ ਰੌਣਕ ਮੇਲੇ ਜਿੱਥੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ, ਖਾਣ ਜਾਂ ਚੰਡੋਲ ਝੂਟਣ ਵੈਸੇ ਮੇਲਿਆਂ 'ਚ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਇਹ ਇੱਕ ਨਵੇਕਲਾ ਉਪਰਾਲਾ ਏ, ਇੱਥੇ ਸਿਹਤ ਮੇਲਾ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਵੱਖ ਵੱਖ ਜਿਹੜੇ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਨੇ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਆ ਉਹ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਏ। ਪੱਤਰਕਾਰ ਵੀ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ ਬਾਈ ਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਕਿੱਦਾਂ ਪਹੁੰਚੋ ਅੱਜ ਇੱਥੇ? ਅਸੀਂ ਜੀ ਵੈਕਸੀਨ ਲਗਵਾਉਣ ਆਏ ਹਾਂ ਬੱਚੇ ਦੇ। ਵੈਕਸੀਨ ਕਰੋਨਾ ਵੈਕਸੀਨ ਜੀ, ਸੈਕਿੰਡ ਡੋਜ਼ ਲਗਣੀ ਸੀ ਉਹਦੇ ਜੀ। ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਫਿਰ ਉਪਰਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਕੀਤਾ ਗਿਆ? ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਜੀ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਖਬਰ ਵੀ ਕਵਰੇਜ ਕਰਨੀ ਹੋਣੀ ਬਾਈ ਜੀ? ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ, ਉਹ ਤਾਂ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜੀ। ਹੋਰ ਵੀ ਸਮਾਜ ਸੇਵੀ ਨੇ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ, ਨਰਿੰਦਰ ਜੋਸ਼ੀ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ ਜੋਸ਼ੀ ਸਾਹਿਬ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਧੰਨਵਾਦ। ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗਿਆ ਜੀ ਫਿਰ ਅੱਜ ਮੇਲੇ 'ਚ ਆਏ ਹੋ? ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣੀ ਹੋਣੇ 20 ਦਿਨ ਹੋਏ ਨੇ, ਦੇਵ ਮਾਨ ਜੀ ਨੇ ਇੱਥੇ ਮੇਲਾ ਲਵਾਤਾ, ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਕੇ ਸਾਰੇ ਡਾਕਟਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਨਾਭੇ 'ਚ ਵੀ ਆਉਣਗੇ, ਪਟਿਆਲੇ 'ਤੇ ਵੀ ਆਉਣਗੇ, ਸਾਰੇ ਬਲਾਕ ਦੇ ਸਟਾਫ ਸਾਰੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਮਰੀਜ਼ ਵੀ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਪੂਰਾ ਰਣਨੀਤੀ ਦੇ ਮੇਲੇ ਵਾਂਗੂ ਮੇਲਾ ਭਰੂਗਾ।
ਤੇ ਬਾਕੀ SMO ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਰਾਣੀ ਜੀ ਦੇ ਮੇਲੇ ਤੇ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਚੰਡੋਲ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਜੀ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਨਵੇਕਲਾ ਉਪਰਾਲਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਹੂਲਤਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਹੀ ਸਾਰਾ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜੀ ਮੇਰੇ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਭੀੜ ਉਦੋਂ ਹੀ ਵੱਧ ਹੋਊਗੀ ਇੱਥੇ ਅੱਛਾ ਜੀ ਭੀੜ ਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਬਾਕੀ ਲੋਕ ਇਲਾਜ ਕਰਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਆਉਣਗੇ SMO ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਰੇ ਆਉਣਗੇ ਕੁਝ ਡਾਕਟਰ ਨਾਭੇ ਤੋਂ ਵੀ ਆਉਣਗੇ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਉਹ ਅੱਜ ਇਲਾਜ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲੈਣਗੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਰੀਜ਼ ਨਾਭੇ ਜਾਣਗੇ ਮੁਫਤ ਇਲਾਜ ਹੋਣਗੇ ਇੱਥੇ ਮਾਨਸਾ ਵੀ 10 ਮਿੰਟ ਬਾਅਦ ਪਹੁੰਚ ਰਹੇ ਨੇ ਸਾਰੀ ਟੀਮ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਲੱਗ ਰਹੇ ਨੇ ਜੀ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਵੀ ਲੱਗ ਰਹੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਭਾਸੂ ਦਾ ਅੱਜ ਆਇਆ ਮੈਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਬੁਲਾਇਆ ਸੀ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਤਾਂ ਰੌਣਕਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਪਈਆਂ ਮਰੀਜ਼ ਮੀਜ਼ ਬੈਠੇ ਨੇ ਡਾਕਟਰ ਮੇਲਾ ਭਰਿਆ ਸਾਰੇ ਬਲਾਕ ਦੇ 140 ਪਿੰਡਾਂ 'ਚੋਂ ਮਰੀਜ਼ ਡਾਕਟਰ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਨੇ ਜੀ ਅਤੇ ਹੋਰ ਕੀ ਇੱਥੇ ਕੀ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਜੀ ਸਰਕਾਰ ਉਪਰਾਲੇ ਤਾਂ ਬੜੇ ਕਰ ਰਹੀ ਆ ਪਰ ਸਰਕਾਰ ਬਣੇ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੇ ਦਿਨ ਹੋਏ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀਆਂ ਕੋਈ ਘਾਟਾਂ ਵੀ ਹੋਣਗੀਆਂ ਜੀ ਕੀ ਘਾਟਾਂ ਨੇ ਹੋਸਪਿਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਡਾਕਟਰ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਕੀ ਹੋਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਹੂਲਤਾਂ ਨੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰੇਂਗੇ ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਕਿ ਇੱਥੇ ਇਹ ਸਹੂਲਤਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਣ ਇਹ ਮੈਂ MLA ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਧਿਆਨ 'ਚ ਲਿਆਂਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਲਿਆਂਦਾ ਸੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸਮਾਜ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਸੀ ਇੱਥੇ ਸਰਕਾਰ ਸਾਡੀ ਨਹੀਂ ਬਣੀ ਸੀ ਇੱਥੇ ਭਾਸੋਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੇਡੀ ਡਾਕਟਰ ਦੀ ਘਾਟ ਹੈ ਜਿਹੜੇ SMO ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਦੇ ਦਫ਼ਤਰੀ ਡਿਊਟੀ ਹੈ ਸਾਰੇ ਬਲਾਕ ਦੇਖਣਾ ਹੁੰਦਾ ਮਰੀਜ਼ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੇ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਇਹੀ ਮੰਗ ਕਰਦਾ ਵੀ ਜੇ ਲੇਡੀ ਡਾਕਟਰ ਸਪੈਸ਼ਲ ਲਾਈ ਜਾਵੇ ਜੋ ਦਿਨ ਰਾਤ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰੇ ਅਤੇ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਵੇਲੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਸੁਜੈਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਉਹ ਵੀ ਕਰੇ ਕਿਉਂਕਿ SMO ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਦਫ਼ਤਰੀ ਹੈ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਟਾਈਮ ਕੱਢ ਕੇ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਦੇਖਭਾਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪਰ ਉੱਥੇ ਮੇਲਾ ਲੱਗਿਆ ਹੁੰਦਾ ਮਰੀਜ਼ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਡਾਕਟਰੀ ਬਹੁਤ ਘਾਟ ਹੈ ਡਾਕਟਰ ਪੂਰੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਉਹ 3 ਦਿਨ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਸਮਾਜ ਸੇਵੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਵਾਰ ਵਾਰ ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ ਕਰਨ 'ਤੇ ਕਹਿਣ 'ਤੇ ਡਾਕਟਰ ਡਿਊਟੀ 3 ਦਿਨ ਲੱਗੀ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਡਿਊਟੀ ਪੂਰੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ 24 ਘੰਟੇ ਡਿਊਟੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਐਮਰਜੈਂਸੀ 'ਤੇ ਰਹਿਣ ਤਾਂ ਜੋ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਜੋ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਭਿਆਨਕ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਬੱਚਿਆਂ ਪਤਾ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿਹੜਾ ਦਵਾਈ ਦਊਗਾ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਹੱਡੀਆਂ ਡਾਕਟਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਇੱਥੇ ਚਮੜੀ ਡਾਕਟਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਮਾਨਸਾ ਵਿੱਚ ਧਿਆਨ 'ਚ ਲਿਆਂਦਾ ਹੋਇਆ ਵੀ ਸਾਰੇ ਡਾਕਟਰ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣ ਇੱਕ ਇੱਥੇ ਹੋਰ ਬੜੀ ਘਾਟ ਹੈ ਸਰਕਾਰੀ ਮੈਡੀਕਲ ਕਾਲਜ ਪਟਿਆਲਾ ਦਾ ਇੱਥੇ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਸੈਂਟਰ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਕਰਕੇ ਬੰਦ ਹੈ ਸਾਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੂੜਾ ਮਿੱਟੀ ਹੈ ਉਹ ਰਸਤੇ ਸਿੱਟੀ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹ ਰਸਤਾ ਬੰਦ ਪਿਆ ਸਾਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਪਾਣੀ ਆਉਂਦਾ ਸਰਕਾਰੀ ਹਸਪਤਾਲ ਦੇ ਕੁਆਟਰਾਂ ਵਿੱਚ ਆ ਵੜਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੋਸਟਲ ਹੈ ਉਹ ਬੰਦ ਪਿਆ ਮਾਨਸਾ ਦੇ ਧਿਆਨ 'ਚ ਲਿਆਂਦਾ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਤਾ ਪਵਾਤਾ ਜਲਦੀ ਇਹ ਚਾਲੂ ਹੋਊਗਾ ਜਦੋਂ ਹੋਸਟਲ ਚਾਲੂ ਹੋ ਗਿਆ 20 ਡਾਕਟਰ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਕਰਨ ਮੈਡੀਕਲ ਕਾਲਜ 'ਚ ਆਉਂਦੇ ਸੀ MBA ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਇੱਥੇ ਰਿਹਾ ਕਰਨਗੇ ਜਿਹੜੇ 8 ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਉਣਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਵੀ ਰਹਿਣਗੇ ਸਾਡੇ ਭਾਸੋਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚੋਂ ਨਵੇਕਲਾ ਬਣ ਜੂਗਾ ਇੱਥੇ ਛੋਟੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ 28 ਡਾਕਟਰ ਮੈਡੀਕਲ ਕਾਲਜ ਪਟਿਆਲਾ ਦੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਣਗੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਹੂਲਤਾਂ ਮਿਲਣਗੀਆਂ ਹੋਰ ਵੀ ਇੱਕ ਹੋਮਿਓਪੈਥੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ 3 ਦਿਨ ਆਉਂਦੇ ਸੀ ਇੱਥੇ 3 ਦਿਨ ਟੌੜੇ ਜਾਂਦੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਸਿਰਫ ਹੁਣ 1 ਦਿਨ ਆਉਂਦੇ ਨੇ 5 ਡਿਊਟੀ ਬਾਹਰ ਲਾਤੀਆਂ ਮੈਂ ਇਹੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਇਹ ਹੋਮਿਓਪੈਥੀ ਇਲਾਜ ਹੈ ਉਹ ਸਹੀ ਪ੍ਰੋਪਰ ਢੰਗ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਇਲਾਜ ਹੈ ਮਸ਼ੀਨ ਦਾ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਸੀਗਾ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਨਾਭੇ ਪਟਿਆਲੇ ਅਮਲੋਹ ਸਾਈਡ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਲੇਡੀਜ਼ ਨੇ ਬੱਚਾ ਹੋਣਾ ਹੁੰਦਾ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਜੀ ਦੂਰ ਜਾਣਾ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਹਾਂ ਮੈਂ ਇਹੀ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ 2016 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮੇਲਾ ਲੱਗਿਆ ਸੀ ਇੱਥੇ ਭਾਸੋਂ ਸਰਕਾਰੀ ਹਸਪਤਾਲ 'ਚ ਉੱਥੇ ਕਿਸੇ ਦਾਨੀ ਸੱਜਣ ਨੇ ਇੱਕ ਅਲਟਰਾਸਾਊਂਡ ਮਸ਼ੀਨ ਦਾਨ ਕੀਤੀ ਸੀ ਔਕਣੇ ਪਈ ਹੈ ਉਹ ਚਾਲੂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਕੁਝ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ SMO ਸਾਹਿਬ ਪੁੱਛਿਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਪੁਰਾਣੇ ਮਾਡਲ ਦੀ ਹੋਊਗੀ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ ਪਰ ਗੱਲ ਇਹ ਵੀ ਉਹ ਪਈ ਮਸ਼ੀਨ ਪੁਰਾਣੀ ਹੋ ਗਈ ਉਹ ਚਾਲੂ ਨਹੀਂ ਕਰਾਈ ਗਈ ਇੱਥੇ ਭਾਸੋਂ 'ਚ ਅਲਟਰਾਸਾਊਂਡ ਦਾ ਡਾਕਟਰ ਭੇਜ ਕੇ ਮਸ਼ੀਨ ਚਾਲੂ ਕਰਾਈ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਤਕਨੀਕ ਦੀ ਮਸ਼ੀਨ ਭੇਜੀ ਜਾਵੇ ਜੇ ਇਹ ਜੀ 16 'ਚ ਮੇਲਾ ਲੱਗਿਆ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਹੁਣ 22 'ਚ ਲੱਗਿਆ ਕਿਤੇ 16 ਵਾਲੇ ਮੰਗ ਸਮਾਨ ਜਿਹੜਾ ਆਊਗਾ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਪਿਆ ਰਹੇ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨੂੰ ਤਕਨੀਕੀ ਜਿਹੜੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਨੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਲਾ ਸਕਣ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪੂਰਾ ਹੋਊਗਾ ਜੀ ਕਿਤੇ ਉੱਦਾਂ ਵਾਲੇ ਮੇਲੇ ਮੰਗੋ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗਾ ਅਸੀਂ ਕਹੀ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਮੇਲਾ ਲੱਗਿਆ ਵੱਖਰਾ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿਤੇ ਉਸੇ ਮੇਲੇ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਮੇਲਾ ਵੀ ਨਾ ਰਹਿ ਜਾਵੇ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਸਰਕਾਰ ਸੀ ਉਸ ਟਾਈਮ ਮਸ਼ੀਨ ਆਏ ਸੀ ਕਿ ਦਾਨੀ ਸੱਜਣ ਦਿੱਤੇ ਸੀ ਉਹਨੇ ਪੇਟੀ ਬੰਦ ਪਈ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਸਰਕਾਰ ਆ ਗਈ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਕਾਂਗਰਸੀ ਲੀਡਰ ਤੁਰੇ ਫਿਰਦੇ ਨੇ ਵਰਕਰ ਤੁਰੇ ਫਿਰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਉਪਰਾਲਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕਹਿਣ ਵਾਸਤੇ ਜੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਰਿਹਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਰਹੇ ਜੋ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ ਕਰਨ ਦੱਸਦੀ ਹੈ ਮਸ਼ੀਨ ਪਈ ਰਹਿਣ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਉਹ ਅਮੀਰ ਲੋਕ ਨੇ ਸਾਰੇ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਇਲਾਜ ਕਰਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਗਰੀਬ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਹਸਪਤਾਲ ਹੈ ਸਭ ਵਾਸਤੇ ਆਮ ਜਨਤਾ ਗਰੀਬ ਜਨਤਾ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਹਿੰਗੇ ਭਾਅ ਜਾ ਕੇ ਅਲਟਰਾਸਾਊਂਡ ਕਰਾਉਣੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਦੇ ਡਾਕਟਰਾਂ ਵੱਲ ਨੌਲ ਤਾਂ ਆਉਂਦਾ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਇਲਾਜ ਕਰਾਓ ਉੱਥੇ ਐਕਸਰਾ ਕਰਾ ਕੇ ਪਰ ਸਰਕਾਰੀ ਹਸਪਤਾਲ 90-200 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਅਲਟਰਾਸਾਊਂਡ ਹੈ ਸਰਕਾਰੀ ਹਸਪਤਾਲ 'ਚ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇੱਥੇ ਮਸ਼ੀਨ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਹਸਪਤਾਲ ਵਾਸਤੇ ਜਿੱਥੇ ਅਲਟਰਾਸਾਊਂਡ ਕਰਾਈ ਜਾਣੀ ਹੈ ਮਹਿੰਗੀ ਖਰਚੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਗਰੀਬ ਆਦਮੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ ਇਹ ਨਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੈਂ
कहो भाई नहीं जी हले टाइम थोड़ा होया हले ये होगा जी हल हो साडे हलके दे एमएलए साहब बहुत ईमानदार आदमी है जो ना ध्यान च मैं गल लिया थी वो तो मिनटा ही पूरी करेंगे इन्ने वधिया आदमी ने पर उन्हें ध्यान च नहीं हल आई सी अज तुसीं लियाओगे तो मैं भी लैके आऊंगी मशीन चालू कराई जाए अल्ट्रासाउंड डॉक्टर मंगाया जाए तो जो प्राइवेट लोगों को जाना पैंदा अल्ट्रासाउंड वास्ते वो बंद कराया जाए इतों ही। धन्यवाद जी। हाँ जी जोशी साहब ने जो घाटा ने इत्थे वो दसियां सो डॉक्टर ने उन्हां नाल भी गल करांगे की उपराले ने जिहड़े कीते जा रहे ने फास्ट काउंटर लगे है जी तुसीं देख रहे हो तस्वीरां मेले दे विच आए हां सेहत मेला जिहड़ा लगे सेहत सहूलतां दा मेला दित्ता जा रहा है आम इलाके दे लोक ने जिहड़े बड़ी दूरों दूरों आके इत्थे इलाज करा रहे ने पर्चियां कट्टियां जा रहियां ने अवतार सिंह ने उन्हां नाल भी गल करांगे ते अग्गे डॉक्टर ने जिहड़े जिन्ने भी काउंटर लगे ने उन्हां नाल गल करांगे की जिहड़े सहूलतां ने वो इत्थे मरीजां नूं दित्तियां जांदियां ने सो तुसीं देख रहे हो तस्वीर पासों के सरकारी होस्पिटल के बिच ये मेला लगाया गया है वक्खरा उपराला है जिहड़ा वो किया गया है सो SMO साहब नाल भी गल करांगे होर जिहड़े अधिकारी ने उन्हां नाल भी गल करांगे की दिक्कतां ने की घाट आ वह भी सरकार के ध्यान च जरूर लिया जाऊगा तुसीं देखते रहो पंजाबी लोक चैनल गल करते हैं। हाँ जी भैन जी वाहगुरु जी खालसा वाहगुरु की नाम है जी जसनिंदर कौर जी ए काउंटर फास्ट काउंटर ते की कीता जा रहा है जी पर्चियां कट रही है हां जी रजिस्ट्रेशन करी जा रही है इथे जी ते अगे पेशेंट्स नु कोई तकलीफ ना होवे इस करके असी इजीली इथे पूरी रजिस्ट्रेशन करके अगे चेकअप ली भेज रहे हां गे डॉक्टर साहब कोल ए जिद्दा पहला काउंटर सीगा जेड़ा रूम बने उथे 10 रुपए लेके पर्ची कटी जांदी सीगी ते इथे की सिस्टम है जी 10 रुपए लते जांदे ने जां फ्री है बिल्कुल नहीं जी बिल्कुल फ्री है जी जी सो बिल्कुल फ्री है पर्ची दे भी 10 रुपए अज सूट की गई है तुसी देख रहे हो एक काउंटर होर लगाया गया गल करांगे। हाँ जी वाहगुरु जी खालसा वाहगुरु जी फतह की सहूलतां दित्तियां जा रही ने ये काउंटर असी जी इत्थे मलेरिया बारे ते टीबी बारे जागरूक कर रहे हैं लोगों नूं ते उन्हां नूं लक्षणां बारे दस रहे हैं कि टीबी किवें हो सकती है जी। हाँ जी ते लोगों नूं किदां किन्ना कु उत्साह है जी इस बारे बहुत उत्साह है जी लोग खुश ने कि असी इत्थे आके बहुत तरह की बीमारियों बारे जानकारी प्राप्त कर रहे हैं जिहड़े मेले ने ये आल पंजाब च लग रहे ने मैम इदां होस्पिटलां दे हाँ जी ये ब्लॉक लैवल ते लग रहे ने हाँ जी जी सो अगे भी गल करांगे अगे डॉक्टर साहब ने उन्हां नाल गल करांगे। हाँ जी वाहगुरु जी खालसा वाहगुरू जी फतेह की नाम है जी डॉक्टर नवजोत कौर मैम की सहूलतां ने इत्थे दित्तियां जा रही ने की लोगों नूं नॉलेज है जिहड़ी दित्ती असीं जिहड़ा स्टॉल लगाया बेसिकली ये न्यूट्रीशन दी काउंसलिंग रिगार्डिंग ते जिहड़े सैक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेज हुंदे उहदे रिगार्डिंग लगाया ये स्टॉल जिवें कि बैलेंस डाइट हो गई या जिवें गर्भवती औरतां नूं कीड़ी डाइट दी जरूरत हुंदी है जिहदे नाल उहदी ते बच्चे दी सेहत चंगी रहे या जिवें ब्लड प्रैशर वधदा होवे शुगर होवे उहनां नूं कीड़ी स्पैशल डाइट दी लोड़ हुंदी है या अपना लाइफ स्टाइल बदलना हुंदा उह सारी असीं काउंसलिंग अज इत्थे कर रहे हां। हाँ जी कोई इदां तां नहीं भई लोकां नूं कोई ज़्यादा दिक्कत आउंदी होवे ਸਮਝਣਾ ਪਾਉਂਦੇ ਹੋਣ ਜਾਂ ਇਦਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਬਿਲਕੁਲ ਸਿੰਪਲ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਜਿੱਦਾਂ ਉਹ ਪੁੱਛਦੇ ਆ ਉਦਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਉਂਸਲ ਕਰਦੇ ਆ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਭ ਸਮਝ ਆ ਰਿਹਾ ਔਰ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਜੀ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਅੱਗੇ ਚੱਲਦੇ ਆ ਅੱਗੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਚੈੱਕਅਪ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਸੋ ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਚੈੱਕਅਪ ਆ ਉਹ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤਸਵੀਰਾਂ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸੋ ਮਾਤਾ ਜੀ ਨੇ ਹਾਂਜੀ ਮਾਤਾ ਜੀ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਜੀ ਮੇਰਾ ਸੁਖਜੀਤ ਕੌਰ ਬੇਟਾ ਕੀ ਦਿੱਕਤ ਆ ਮਾਤਾ ਜੀ ਬੀਪੀ ਦੀ ਤੇ ਤੇਜ਼ਾਬ ਦੀ ਬੀਪੀ ਦੀ ਦਿੱਕਤ ਆ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਕੀ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਜੀ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਅੱਜ ਕੈਂਪ ਲਗਾਇਆ ਗਿਆ ਮੇਲਾ ਲੱਗਿਆ ਜੀ ਸਾਡੀ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਕੇਅਰ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਬਾਕੀ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਸਰਕਾਰੀ ਦਵਾਈ ਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੱਟਾਂ ਖੇੜੀ ਤੋਂ ਸਾਡਾ ਇਲਾਜ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਚੱਲੀ ਗਿਆ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਸਾਡਾ ਇਲਾਜ ਕਰਿਓ ਕੁੜੀ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਲੱਗੀ ਵੀ ਉੱਥੇ ਹੁਣ ਇਸ ਟਾਈਮ ਉੱਥੇ ਜਾਣੀ ਰਾਜੇ ਵੀ ਉਹ ਕੁੜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਡਿਊਟੀਆਂ ਬਾਹਰ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਅੰਦਰੋਂ ਮਿਲਣ ਦੀ ਦਿੱਕਤ ਆਉਂਦੀ ਤੁਰ ਕੇ ਜਾਣ ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਬਾਟ ਉੱਥੋਂ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹੋ ਇੱਥੇ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗਿਆ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿਵੇਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕੀ ਸਾਡੀ ਬੇਟੇ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਕੇਅਰ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਜੱਟਾਂ ਖੜੀ ਵੀ ਸਾਡੀ ਬਹੁਤ ਕੇਅਰ ਹੋਈ ਹੈ ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਹਾਂਜੀ ਵੀਰ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਜੀ ਜੀ ਮੈਂ ਡਾਕਟਰ ਵਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਇੱਥੇ ਕੀ ਜਿਹੜਾ ਚੈੱਕਅਪ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਅਸਲ 'ਚ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ NCD ਸਕਰੀਨਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਨੋਨ ਕਮਿਊਨੀਕਲ ਡਿਜ਼ੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ BP ਸ਼ੂਗਰ ਕੈਂਸਰ ਤੱਕ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਸਕਰੀਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਹਜੇ ਤੱਕ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 15-20 ਦੇ ਕਰੀਬ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਅਸੀਂ ਚੈੱਕ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਕਾਫੀ ਵਧੀਆ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਕਾਫੀ ਵਧੀਆ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਉਤਸ਼ਾਹ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਜੀ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਅੱਗੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਵੀ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਉਹ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ ਦੁਬਾਰਾ ਦਵਾਈ ਵੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਇੱਥੇ ਜ਼ਰੂਰ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਮੈਮ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਇੱਧਰ ਦੀ ਘੁੰਮ ਕੇ ਆਉਣਾ ਕੈਮਰਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਸਿੱਧਾ ਕਰ ਲਿਓ ਹਾਂਜੀ ਮੈਮ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਫਤਿਹ
नाम है जी डॉक्टर रजनी जलोटा। मैम की इतने सहूलतां ने जिहड़ियां मरीजां नूं आम लोकां नूं दित्तियां जा रही ने? यह जी असी आयुर्वेद डिपार्टमेंट पंजाब वालों जिहड़ा इत्थे स्टॉल लगाया है, असी हरेक तरह की जिहड़ी आयुर्वेदिक दवाई दे रहे हैं ते इक साडा योगा दा स्टॉल है अंदर। हाँ जी योगा दा असी गए सीगे अंदर। हाँ जी हाँ जी। किन्ने टाइम तो मैम तुसीं इह कर रहे हो कि इह हुण कैंपां दे थ्रू इह चले ने सिस्टम? ये साढ़े 2008 तो चल रहा जी नैशनल रूरल हैल्थ मिशन। असी लोगों नूं इह अवेयर करना चाहते हैं कि जिहड़ी आयुर्वेद ते योग जिहड़ी अपनी प्रणाली अपनी जिहड़ी इंडिया की प्रणाली है ये जिहड़ी है सेहत लई बहुत ही अच्छी है, विदाउट साइड इफेक्ट्स हैं। जे असी रूटीन च असी जे इस नूं फॉलो करते हैं, असी योगा नूं रूटीन च फॉलो करते हैं तो साडी फिजिकल हैल्थ लई शरीरिक सेहत लई साडी मेंटल सेहत लई ये बहुत ही वधिया जिहड़ी प्रणाली है। तो जे असी आयुर्वेदिक दवाइयां खासकर क्रॉनिक डिजीज़ दे विच जिहड़ियां लंबियां चलदियां बीमारियां इन्हां दे विच आयुर्वेद का बहुत ही वधिया रोल है, जिवें जोड़ों का दर्द हो गया, एसिडिटी होगी या इनफर्टिलिटी, ईवन जिहड़े अपनियां मातावां सॉरी जिहड़ी लेडीज़ जिहड़ियां हैगियां जिन्हां नूं बच्चा होण च प्रॉब्लम है, बांझपन की समस्या, उहदे च भी आयुर्वेद का जिहड़ा बहुत ही वधिया रोल है। जे तुसीं सानूं मिलना चाहते हो साडी इत्थे प्राइमरी हैल्थ सेंटर सौजे विखे पोस्टिंग है, उत्थे आके तुसीं मिल सकते हो। ये डॉक्टर साहब मल्लेवाल तो आए हुए, तुसीं उत्थे जाके मिल सकते हो। लोगों का रुझान कितना मैम? लोगों का रुझान बहुत ही वधिया आयुर्वेद हुण तां मतलब अजकल सब नूं पता है कि जिहड़ा आयुर्वेद है वो बहुत ही वधिया जिहड़ी चिकित्सा प्रणाली है। तो प्रिवेंटिव खासकर जे आप जी क्रॉनिक डिजीज़ हैगियां उन्होंने विचे बहुत ही वधिया जिहड़ा आयुर्वेद रोल प्ले कर रहे हैं। तो लोग हुण बहुत अवेयर हो चुके हैं, लोग आप आके पुछते हैं कि असी आयुर्वेदिक दवाई लैने। थैंक यू मैम। सो तुसी देख रहे हो तस्वीर, कल्ला इत्थे दवाइयां मेडिकल सहूलतां नहीं दित्तियां जा रही, नॉलेज भी दित्ती जा रही है, नाटक ने जिहड़े वो खेडे जा रहे हैं। इत्थे तुसी देख रहे हो तस्वीर, बच्चे ने जिहड़े मेले की तरह माहौल है इत्थे, सेहत मेला है, सेहत सहूलतां ने जिहड़ियां वो दित्तियां जा रही ने। सो तुसी देख रहे हो तस्वीर, सो अगे भी गल करते हैं होर की जिहड़ियां सहूलतां ने दित्तियां जा रही ने। अगे एक काउंटर होर लगे उत्थे गल करते हैं। हाँ जी मैम, वाहिगुरू जी खालसा वाहिगुरू जी फतेह। इत्थे की सहूलतां दित्तियां जा रही ने? ये असीं फैमिली प्लैनिंग बारे दस रहे हैं, मतलब कि बर्थ कंट्रोल सारा अनवांटेड प्रेगनेंसी उहदे बारे सारी एजुकेशन दे रहे हैं भी किस तरह तुसीं अपनी फैमिली ते अपनी हेल्थ नूं ठीक रखना है। हाँ जी। सो तुसीं देख रहे हो तस्वीर, पासों सरकारी हॉस्पिटल दे विच असीं इस टाइम मौजूद हाँ। सो अगे भी गल करांगे डॉक्टर साहब ने साडे नाल। हाँ जी वाहिगुरू जी खालसा वाहिगुरू। मैम की इत्थे जानकारी दी जा रही है? हाँ जी, ये काउंटर टैली कंसल्टेशन का आ। टैली कंसल्टेशन का मतलब होंगे कि जिहड़े जिवें असीं पिंडां दे विच पोस्टड आ सरकारी डिस्पेंसरियां ने उत्थे जिहड़े लोग साडे कोल आउंदे ने ते उहनां दीआं जिहड़े लोग शहरां दे विच नहीं जा सकदे डॉक्टर नूं जिहड़े स्पैशलिटी वाले डॉक्टर होंदे ने तां असीं उहनां दा कंप्यूटर दे ज़रिए इदां मोबाइल दे लैपटॉप दे उत्ते असीं गल करवाउने आ उहनां दी। इत्थे उन्हां नूं रजिस्टर किया जाता है तो जिहड़े भी माहर डॉक्टर जिहड़े हैगे ने दिल्ली तो जां चंडीगढ़ तो सानूं अलॉट किए गए ने असीं उहनां दे नाल उहनां दी गल करवाने आ ते उहनां दीआं काफ़ी मुश्किलां दा हल है जिहड़ा उत्थे ही पिंड च बैठिआं दा ही हल हो जाता है। जिहड़ी उह दवाई दिंदे ने लिख दिंदे ने प्रसक्राइब कर दिंदे ने उह असीं उत्थे ही डिस्पेंसरी चों ही सानूं मिलदी हुंदी आ, असीं उत्थों दिंदे आ मरीज़ नूं। ते अज्ज सेहत मेले च वी असीं इही कर रहे हां कि जिहड़े लोग जिन्हां ने माहर डॉक्टरां नूं मिलना आ तां असीं इत्थों उहनां दी गल करवा रहे हां। हुण तक 5 हो चुकियां ने।
हाँ जी। ये कदों तो चल रहा मैम ये जो सिस्टम? ये 2019 के जदों तो कम्यूनिटी हैल्थ ऑफिसर वाली पोस्ट क्रिएट की गई है पिंड उदों तो ही टैली कंसल्टेशन शुरू हो रही है। हाँ जी रुझान है लोगों का? बहुत रुझान है जी, काफ़ी लोग आते हैं। उन्होंने इदा लगता है कि उन्होंने दूर जाने की लड़ नहीं पैंती, तो मुफ्त तो उन्होंने इलाज होंगे, तो उन्होंने माहर वालों सलाह मशवरा जो भी होंगे वह दिता जाता है, दवाइया भी उन्होंने उपलब्ध कराई जा। हाँ सो तुम देख रहे हो वक्रे उपराले ने जो किए जा रहे हैं। हाँ जी मैम, वाहगुरु जी खालसा वाहगुरू। हाँ जी सर, की नाम है जी? गुलाब सिंह जी। की कर रहे हो सर, थैलियां की है जी? ये तो सर इन्हों फीड है ऑरगैनिक। की चीज़ है जी वैसे? ये ऑरगैनिक खाद है जी। हाँ जी रसोई के वेस्ट तो तैयार होंगी है। हाँ ये 100% ऑरगैनिक है जी। अपना की से है सर? असी जो उधर पेशेंट ओपीडी के आते हैं डॉक्टर दिखाने वास्ते, असी उन्होंने अगे गाइड करते हैं भी उन्होंने किहड़े डॉक्टर दिखाने का भी किन्ने नंबर रूम के अगे जाके, फिर उन्होंने सहायता करते हैं भी इन्ने नंबर रूम के अखा वाला दिखाने तो अखा वाला नंबर दस दें, कोई मेडिसिन वाला या कोई ENT वाला नाका निकलना या कोई बच्चे वाला डॉक्टर, अगे असी उन्होंने फिर रूम नंबर दस के गाइड कर दें भी अगे जाके दिखा दो उन्होंने सहायता वास्ते बैठे। धन्यवाद। सो ये खाद है जी, सो किदां दी खाद आ दिखायो जरा। अच्छा ये जिहड़ा जी नगर पंचायत भासो वालों जी है रसोई तो अलग अलग जो कूड़ा इकट्ठा किया जाता और जो रसोई का वेस्ट होंगे वह तो तैयारी होंगी जी। हाँ जी का असरदार है? हाँ जी का असरदार ये आम खाद ना बहुत ज़्यादा असरदार है जी। जे पाने तो ये कई तरह के जोड़े उपजाऊ तत् ने इस इसनों पा के जी आप दूजी खाद पाने की जरूरत नहीं रही भी। हाँ जी सेहत लिए भी फायदेमंद। सो तुसी देख रहे हो जी तस्वीर, SMO साहब नाल भी गल करांगे। सो विधायक ने जिहड़े हलका नाभा तो भी पहुँच रहे हैं, देव मान जी उन्होंने भी गल करांगे, SMO मैम ने उन्होंने गल करते हैं। हाँ जी मैम, वाहगुरू जी खालसा वाहगुरू जी फतह। सत श्री अकाल जी। की नाम है जी? डॉक्टर दविंदरजीत कौर। मैम अज का जिहड़ा सेहत मेला लगाया गया इस बारे दस्सो। ये जिहड़ा सेहत मेला है आज़ादी का उत्सव के अंडर जोड़े सेहत मेले लगे है अपने डिस्ट्रिक्ट लैवल पर लगे वो अंडर साडा जोड़ा पातसो के लगाया गया सेहत मेला। ये असी जोड़े है आम जोड़े डॉक्टर साढ़े बैठते उन्होंने तो अलावा जोड़े स्पैशलिस्ट डॉक्टर जोड़े साढ़े को नहीं है उन्होंने असी कॉल किया हो सारे जोड़े लोग नहीं जा सकते दूर हॉस्पिटल उन्होंने सुविधा देंगे। तो ये कैंप के मेले असी फ्री मेडिसन फ्री सारे टेस्ट तो फ्री रजिस्ट्रेशन जी की हुई है। तो अगों नाल असी एक टैलीकंसल्टेशन का लगाया हुआ जिथे कि मरीजा दसया जाता कि घर बैठ के तुम डॉक्टर्स तो किमें अपना ट्रीटमेंट करवा सकते हो, विच नाल जो एक हैल्थ कार्ड बनते हैं वह बन रहे हैं, आयुष्मान के कार्ड जिन्हों के नहीं बने हुए वह असं बना रहे हैं, तो नाल जो एक आभा दे अंडर एक कार्ड्स बनते हैं जो हैल्थ कार्ड होंगे जोड़ा कि पेशेंट नूं सारिया स्कीम्स वगैरह दिखाता है कि वह पेशेंट कितने जाके कि स्कीम अवेलेबल कर सकता है कोई भी बंदा। एक असी आभा वाले कार्ड्स बना रहे हैं, बाकी जी रूटीन वाली सेवावान जिमें फैमिली प्लैनिंग कोई TB बारे जानकारी हैल्थ अवेयरनैस तो उदा के असी सारे प्रोग्राम रखे ताकि आम जोड़ा कोई मरीज नहीं भी वैसे भी विजिट कर आता कोई जानकारी लेना चाहता है हैल्थ दीम्स बारे या कुछ बारे उन्होंने बारे जी है जानकारी उन्होंने दी जा सके आम लोगों मुहैया कराई जा सके। तो असी होर सुजैशन कॉर्नर भी लाया होया जे कोई साढ़े विजिटर आते हैं कोई हैल्थ सर्विस सुधारन वास्ते या साढ़े होर सुधार करन वास्ते कोई सुजैशन देनिया चाहते हैं वह भी असी सारियां नूं वेलकम करते हैं। लेकिन मैम आयुष्मान कार्ड की गल की है तुम ज़्यादातर यही दिक्कत आ रही ने पता लग रहा है कि आयुष्मान कार्ड का लोगों ज़्यादातर जेडे जिन्हें जान पछाण वह तो फायदा ले जाते हैं जेडे आम लोग ने उन्होंने फायदा नहीं मिलता, बहुत दिक्कत आ रही ने इदा के बहुत मामले ने जोड़े सामने आए हैं की कारण मैम? कहते अपने चहेत्या का इलाज हो जाता जेडे इदा दल सामने आ रही ने उस बारे दसो। नहीं इदा का जी इतने साढ़े सरकारी अस्पताल इदा का कोई इशू नहीं है, जोड़ा भी मरीज इनफैक्ट जोड़े भी मरीज़ की कोई पर्ची बनती है उन्होंने साढ़े मुलाजमान हदायत दिखाई कि उन्होंने असी पहले आयुष्मान के अंडर चैक करिए कि वो रजिस्ट्रेशन हुई है कि नहीं हुई, तो जोड़े भी पेशेंट आते हैं जोड़े एलिजिबल है उन्होंने सब के असी बल्कि इतने कार्ड भी बना के दें सारे के इतने सब के कार्ड बनते हैं जिदे को जिदा कार्ड जो रिक्वायरमेंट्स होंगी फुलफिल करता सबनों सर्विस दी है। वैसे तो सारा कुछ ही हॉस्पिटल फ्री है चाहे कार्ड है चाहे नहीं है, बट जो जो भी साढ़े को ट्रीटमेंट आयुष्मान के अंडर अवेलेबल है असं सारा दे रहे हैं पेशेंट्स को। तो जोड़े आयुष्मान के वैसे कार्ड है जिमें अपने जे वैसे किसी ने अपना बनाना है तो वह पिंड जोड़े है वो SDM के अंडर आते हैं वो
कुछ थोड़ी जी 25-30 रुपए पेमेंट लैके वो कार्ड्स उत्थे भी बनते हैं, पर साडे मेरे हॉस्पिटल इत्थे जिहड़ा भी पेशेंट आंदा उहनू सारी सुविधावां जो भी सरकार वल्लों है सब दित्तियां जांदियां। रजिंद्रा च मैम इदां दे कई मामले सामने आए ने, सानू कॉल आउंदी रही है कि आयुष्मान कार्ड का कोई फायदा नहीं हो रहा, बनाए ने कोई पुछे नहीं रहा अपने चेहते ने जिहड़े उहनां दा तां इलाज हुंदा, इदां दीआं दिक्कतां उत्थे आ रहियां ने। हाँ जी, उहदे बारे मैं नहीं जी कुछ कह सकदी, रजिंद्रा हॉस्पिटल MS दे अंडर हुंदा, MS साहब नूं ज़्यादा पता होगा, पर मेरे हॉस्पिटल च इदां दी कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैम इत्थे कोई घाट होवे कोई एक्सरा मशीन होगी जां अल्ट्रासाउंड मशीन होगी डॉक्टरां दी, ओह की घाट आ इत्थे? एक तो असीं डिजिटल एक्सरे मशीन दी डिमांड दित्ती हुई है काफ़ी देर दी सरकार नूं, 2-3 वारी मैं भी जदों दी आई हां रिमाइंडर भेजे हुए है, साढ़े कोल डिजिटल एक्सरे मशीन जिहड़ी नहीं हैगी है। डिजिटल जिहड़ी मशीन हुंदी है उहदी क्वालिटी बेहतर हुंदी है आम मशीन नालों, ते उहदा प्रोसीजर दा टाइम भी घट हुंदा। दूसरी गल, असीं जिहड़े डॉक्टर साढ़े कोल बच्चों के डॉक्टर नहीं है, अल्ट्रासाउंड वाले डॉक्टर नहीं है, चमड़ी वाले नहीं है, ये डॉक्टरों की असीं डिमांड ऑलरेडी दित्ती हुई है रिटन के भी, दोबारा नवी सरकार बनन ते उन्होंने लिती सी, उन्होंने भी दोबारा असीं भेजी हुई है अपने हायर अथॉरिटीज़ नूं। हाँ जी, तो बिल्डिंग भी पुरानी है तो छत्ता छुत्ता की काफ़ी प्रॉब्लम है, असं MLA साहब न भी जरूर अज डिमांड करा अपने लैवल से, असं रिपेयर वगैरह करवाने जो होंगे, बट बिल्डिंग काफ़ी पुरानी है, तो डॉक्टर्स वास्ते जो OPD है उन्होंने भी घाट हैगी है, जिमें एक कैबिन के असं 3-4 डॉक्टर्स बिठाए हुए हैं, बिल्डिंग अपडेट होने वाली है। हाँ जी, सो ये सन SMO मैम जिन्हों का कहना है कि जिहड़ियां सारियां सेहत सहूलतां ने इत्थे मुहैया करवाईयां जा रही ने, बाहर तो भी डॉक्टर बुलाए गए ने, कोई भी दिक्कत जिहड़ी वो आम लोगों नूं नहीं आऊगी, सो सारियां सहूलतां इत्थे मुहैया करवाईयां जा रही ने। कुछ डॉक्टरां की घाट आ, अल्ट्रासाउंड मशीन की घाट आ, होर भी जिहड़ियां घाटां दसियां ने वो विधायक साहब पहुँच रहे हैं, उन्होंने भी गल करांगे कि कदों तक ये पूरियां हो जाएंगी, बिल्डिंग बहुत पुरानियां, सो अगे देखते हैं कदों बिल्डिंग बनती है जां की हुंदा है, वो सरकार दे ध्यान च लिया जाऊगा, कदों बनती आने वाला टाइम दसूगा। तुसी जुड़े रहो पंजाबी लोक चैनल दे नाल। सेहत मेले दे विच गुरदेव मान जी पहुँचे ने, उन्होंने करते हैं गल भासों के लोगों को सेहत सहूलत देने दे लई एक मेला लगाया गया सी, मेले दे विच पहुँचे ने, गल करते हैं। हाँ जी मान साहब, ठीक है मैम। हाँ जी मान साहब, वाहेगुरू जी खालसा वाहेगुरू वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतह। अज पहुँचे जी, मेला लगाया गया लोगों को सेहत सहूलत देने दे लई, किदां दा लोगों को मिले जी, किन्ना क लोगों च उत्साह है, की लग रहा? बड़ा उत्साह जी, हर पासों ब्लॉक दे विच मेला लग्या, तो सेहत मेला ये अलग अलग किस्म के डॉक्टर, अलग अलग किस्म के बीमारियों के स्पैशलिस्ट जिहड़े आए ने, और बड़ा अच्छा लग रहा, मैं खुद चैक करके आया सारे कितने, और बड़ी जिम्मेवारी ना सारे डॉक्टर जिहड़े आ ड्यूटी कर रहे, उन्होंने चेहरे ते रौनक है जी, वो रौनक है नवी सरकार की, नवी उम्मीद जिहड़ी है पंजाब दे विच आई है, परमात्मा कृपा करेगा, तो इस तरीके नाल पूरे पंजाब दे विच सेहत मेले लगन, क्योंकि सेहत जरूरी है। सब तो वड्डी प्रॉपर्टी अगर संसार दे विच कोई है तो इंसान खुद है, अपनी सेहत है, जे सेहत चंगी है ना तो सब कुछ चंगा। तो मैं तो सैकल ते रहना, सैकल ते रहन नाल इंसान की सेहत भी ठीक रहती है, और इंसान मिट्टी ते भी रहिंदा, जमीन ते भी रहिंदा। मैं तो सब नूं कहना भाई सैकल नाल जुड़ो, सैकल चलाया करो, अपनी जिंदगी का हिस्सा रखो सैकल नूं, उहदे नाल सेहत नूं बहुत बेनीफिट मिलता। साडी खुराक जिहड़ी है, साडा खाण दा तौर तरीका बड़ा गलत है जी, साडा टाइम टेबल बहुत गलत है जी, और टाइम टेबल जिहड़ा उह सही होवे, और इस करके कोई गल नहीं। सो बहुत सिस्टम जिहड़ा ठीक होण वाला, और ये सिस्टम जिहड़ा तां ठीक हो सकदा जे आपां खुद अवेयर होईए, जे आपां खुद अवेयर नहीं तां फिर कुछ भी है नहीं जी, ठीक है ना जी। सो ये मेले जिहड़े आ लगने चाहिए आ, लग रहे आ, अगे होर वधणगे। मैं साडे हैल्थ मिनिस्टर साहब नाल भी गल करूँगा, भगवंत मान साहब तक भी एक गल रखांगे, कि और दिल्ली की साडी सरकार है अरविंद केजरीवाल साहब की, उन्होंने बहुत स्ट्रोंग तरीके नाल हैल्थ डिपार्टमेंट के काम किया, सतिंदर जैन साहब साडे हैल्थ मिनिस्टर ने, और पंजाब दे विच भी साडे डॉक्टर विजय सिंगला साहब जी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, तो परमात्मा करे दिनों दिन पंजाब दे विच सेहत और सिक्ख्या दे विच बहुत वड्डा रेवोल्यूशन जिहड़ा वो नज़र आऊगा। कई चीज़ां दीआं कमियां भी इत्थे दिख रही ने सर, एक तो बिल्डिंग बहुत पुरानी आ, ते जिहड़ियां मशीनां ने एक्सरा मशीन होगी वह भी हुण डिजिटल आ गई ने, वह भी पहलां वालियां चल रही ने, ते अल्ट्रासाउंड मशीन आ वह नहीं इत्थे हैगी, होर बहुत सारिया कमियां ने, पानी की बड़ी दिक्कत आ, गंदा पानी अंदर आउंदा है, ये काफ़ी तुहानू मंग पत्र भी दिता गया है शायद, तो ये कदों तक ये जिहड़ियां प्रॉब्लम ने सॉल्व हो जाणगियां? एक्चुअली पिछलियां सरकारां जिहड़ियां रहियां ने, इत्थों 10 साल रहा साधू धर्मसोत MLA मिनिस्टर भी रहा, उन्हें किया एक कख नहीं जी, पैसा इकट्ठा करने तो अलावा कोई काम नहीं किया, हरेक चीज़ कमीशन सीगा, कमीशन बेसिस उन्होंने सरकारां चलाईयां ने। और जिवें तुसीं गल कीती कि इत्थे बिल्डिंग जिहड़ी है हॉस्पिटल की वो चाहीदी है,
टुट रही है सर लाइन पानी हॉस्पिटल के आता प्रॉपर कितने प्रबंध है नहीं हूँ असं कर रहे हैं ठीक है जी जेडे डॉक्टर की वड्डी कमी है जेडे इक्विपमेंट ने मशीन ने जिद इलाज होंगे जिम्मे एक्सरे मशीन बहुत पुरानी मैं सिविल हॉस्पिटल नाभा के भी देखे बहुत पुरानी मशीन पाइं ने वो सारिया नवी चाहिए ने और बहुत हाईटैक चाहिए क्योंकि बीमारियां भी बढ़ रही ने लगातार और आबादी भी बढ़ रही है उस मुताबिक हैल्थ जिहड़ा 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 संसार है ना डॉक्टर का ये कोई बहुत वड्डी अपने मुल्क दे विच कही है कि बहुत वड्डा कोई इंप्रूवमेंट नहीं आई वो हुण पंजाब दे विच आम पार्टी सरकार बन गई है भगवंत मान साहब मुख्यमंत्री ने तो एक बहुत वड्डा रेवोल्यूशन जिहड़ा देखण नज़र आएगा चाहे वह बिल्डिंगां ने ये नवीं बन गई डॉक्टर की भर्ती नवी होएगी मशीन दुनिया के किसी भी कोने के मशीन लियानी पवे पंजाबियों के इलाज लई वो आम पार्टी सरकार लैके आऊगी दवाइया मिलनगियां प्रॉपर और फ्री ऑफ कॉस्ट मिलनगियां ये बहुत वड्डा परिवर्तन एक आने जा रहा इस करके आ रहा जी मेरी माँ खड़ी है बेबे की वोट जी है ना ये कहते भी मैं कांग्रेस पार्टी सी पर वोट झाड़ू में पाई है इन लोगों ने परिवर्तन लिया आ बेबे की वोट जी है ना ये परिवर्तन लैके आई है तो ऐसा ईमानदारी ना काम करांगे काम बोलूगा कुछ कहने की लोड़ नहीं पैनी तो बेबे कांग्रेस छड़ के आम आदमी पार्टी को वोट पाई है जी कोई उन्होंने कमियां दिखाई होणगियां स्कॉलरशिप घोटाले का सब तो वड्डा मामला उठ रहा नाभे हल्के दे विच ते साडे भगवंत मान जी ने ऐलान किया कि जल्द जेल के अंदर होणगे कदों तक हो जाणगे जी क्योंकि लोगों की यही मंग है जी लोग वेट कर रहे हैं भी कदों साधु धर्मसोत जेल च जाऊगा कदों ये चेले बाल के जाणगे कदों ये चिट्ठे खोलणगे एक होर चीज़ जिहड़ी आ सामने आई है एक तो हैगा 64 करोड़ वजीफा घोटाला एक होर नवा केस आया जी 1000 करोड़ तो उपर जिहड़ा पंजाब दे विच सेंटर गौरमेंट ने रुपया भेजिया पंजाब दे विच बूटे लाने लई मंत्री साहब ने लाए नहीं कागजा जी मैं होल्डिंग बहुत पल गए मैं पल गए होल्डिंग बस करके खानापुर से वो पैसा कितने गया वो भी मैं सेंटर गवर्नमेंट नूं मैं भगवंत मान साहब साडे मुख्यमंत्री साहब नूं भी मंग करूँगा कि वो भी इन्वेस्टिगेशन की जिहड़ी आ गल की जाए और एक बहुत वड्डा केस है ये नगर कौंसल नाभा बहुत घबले ने नगर पंचायत भासों बहुत घबले ने जी इन्हां दे कोल जिन्ने डिपार्टमेंट ने बहुत घबले ने जी फायर ब्रिगेड के बंदे रखे हुए ने नाभे सारे पैसे ले गए और नगर कौंसल नाभा दे विच 21 बंदे पटियाला देहाती दे पिंडां चों रखे गए ब्रह्मिंदरा दे कहण ते सफाई कर्मचारी ठीक है जी उन्हां नूं हाले तक कोई तनखाह नहीं दित्ती कुछ नहीं दित्ता गया मैं तां एज़ ए इंसानी तो उन्हां दी कदर करदा पर जिहड़े लोकां दे टैक्स दे नाल नगर कौंसल चलदी आ पहल उन्हां दी होणी चाहीदी है जे उह किते होर रहिंदे ने तां उन्हां नूं उत्थे मिलना मौका मिलना चाहीदा इहो जिहियां बहुत ज़्यादा ऐ कह लईए बई कुताहियां ने जिहड़ियां कांग्रेस अकालियां ने कीतियां होईयां ने वीडियो दफ्तर दे विच तुसीं हैरान रह जाओगे सुन के इन्हां लीडरां दे घर दे मैंबर उत्थे नौकरी ते रखे हुए ने वो कदे आए नहीं तनखा उन्होंने खाते च पै रही है व्हाट इज दिस टोटल नॉनसेंस जी आम आदमी पार्टी की सरकार आ गई फिर करता काम जी करती बंद आउंदे सारी मैं जी पहला ही बंद करो बाद फिर यह जो सिस्टम है ना जी सिस्टम के जिम्मे पर सेहत मेले ते अज आए हैं सेहत मेले दे विच कोविड दे विच जिन्ना घपला बलबीर सिद्धू ने किया जी कोविड दियां आह इंजैक्शन ये बेच गए प्राइवेट हस्पतालों जिहड़ा जिहड़ा राशन आउंदा सीगा वो राशन बेच गए ठीक है ना जी तो इदां दियां बहुत सारियां इन्हां दे बहुत बड़े बड़े घोटाले इन्हां दे किते हुए जाने कि टोटल एक गैंग काम करदा सी पंजाब दे विच और लोग उम्मीद नाल वोट पाउंदे सी पर हुण नाभे दे विचों दास देश से जिम्मेवारी आई है ईमानदारी नाल परमात्मा मनन वाला इंसान हाँ मैं अध्यात्मिक तौर पर हाँ हमेशा विचरन वाला इंसान हाँ ईमानदारी नाल काम करांगे लोगों रह के काम करांगे जमीन ते रह के काम करांगे कोई हंकार नहीं कोई कुछ नहीं हर एक दी गल सुणांगे जी अज एक दी गल सुणांगे ना कल दो दी गल सुणांगे परसों चार दी गल सुणांगे तां समाज नूं कवर किया जा सकता समाज की समस्या नूं कवर किया जा सकता पिंडां दीआं समस्यावां नूं कवर किया जा सकता शहरां दी समस्या नूं कवर किया जा सकता बेरोज़गारी 100% मुकाई जा सकती है बीमारियां ते पकड़ पाई जा सकती है ठीक है जी भ्रिष्टाचार खत्म किया जा सकता और ऑलरेडी शुरू हो गया काम सारा तो ये उम्मीद है सारी ये उम्मीद जिहड़ी है लोगों ने जगाई है आम पार्टी ते पहरा दे रही है साडे मुख्यमंत्री साहब साडे जिन्ने मिनिस्टर साहबान ने साडे एम एल ए साहबान ने असी काम करते हैं पैशन तौर पर पैशनैट होकर जाने कि बहुत जोश नाल बड़ी होश नाल चा सानू बई ये काम करना ठीक है ना जी तो ये जिहड़े सी ना बड़े बड़े ढिड्डां वाले
तो ये काम करते जी कमीशन बेसिस भी मैं साधु नूं कोई मतलब नहीं, कोई मतलब नहीं उन्होंने। कल मैं मेरे को अज सवेरे फोन आया, कहिंदे जी एक कैंट रोड पर रोड बन रही है, उहदे ते ना बजरी पई हुई है, रेत मिट्टी पई है, रेता बहुत उड़दा भी, दुकाना ते कट्टा बहुत जांदा। मैं कहा जी बिल्कुल इहदे नाल बीमारी लगूगी सानू। मैं कहा वाटर डिपार्टमेंट नूं, मैं कहा जी इत्थे सवेरे ते शाम तुसीं पानी दे टैंकर नाल जद तक सड़क नहीं बणदी उद तक तुसीं रोज़ पानी छिड़कना। कहिंदे ठीक है जी, और मैं कहा मैं चैक करूँगा, मैनूं नंबर दिओ, उस ड्राइवर का नंबर मैं वट्सअप करो, मैं खुद फोन करके पुछूंगा कि तुम सवेरे शाम पानी छिड़क दो कि नहीं छिड़क दो, एड्डी बरीकी ना काम कर रहे हैं। वो कहिंदे जी हसन लग गए, कहिंदे साधु धर्मसोत ने तो कदे कदे गल की नहीं भलाई दी, वो तो मैं तैं कहिंदे भी कमीशन मैनू दसो की मिलता जी, बाकी लोग जान ठट्ठे खूह च इदा का बहुत कुछ होया। इतने वो हूँ एक नवी शुरुआत, एक नवा सूरज चढ़िया आम आदमी पार्टी का, असी सारे मिल के बड़ी सहजता नाल बड़े ठरमे नाल दो पैर घट तुरना पर तुरना मड़क दे नाल अच्छे तरीके नाल काम करांगे, और पंजाब दे लोकां नाल एक एक वादा जिहड़ा पूरा की पूरा करांगे, और पंजाब दे लोकां दे चेहरे ते रौनक लियाउणी इह साडा मकसद है। रौनक तां दिखाई देण लग गई है जी, धन्नवाद जी, बहुत मेहरबानी। हाँ जी आशा वर्कर, एक मिनट। हाँ जी, ये सन हाँ जी गुरदेव सिंह देवमान जी जिन्हां ने कहा कि पंजाब दे भले दे लई काम करांगे, सो लोकां नाल विचर रहे ने, लोकां नाल मुश्किलां सुन रहे ने लोकां दियां, सो तुसीं देख रहे हो इन्हां दा कहना है सब तो पहल दे आधार ते सेहत सहूलतां अते पढ़ाई स्कूलां नूं वधिया बनाई जाऊ बनाया जाऊगा, पढ़ाई नूं पहल दे आधार ते लिता जाऊगा, सेहत सहूलतां नूं पहल दे आधार ते लिता जाऊगा, सो हर एक मसला है जिहड़ा वो हल किया जाऊगा। सो असी तुहानूं पल पल की अपडेट देंदे रहांगे, तुसीं बने रहो पंजाबी लोक चैनल दे नाल। कैमरामैन मनी बैज दे नाल मनविंदर सिंह टिवाणा पासों।